ममता दीदी, मजा आ रहा है कि नहीं? पिंग पिंग को भी मैंने इसी झूला पर झुलाया था। बहुत अच्छा लोग रहा हाई मोदी जी, इतना मोजा तो लालू जी के भूसिया पर चोड़कोड़ भी नहीं होया था। हमार भैंसिया के बारे में ज्यादा फालतू बात मत कीजिए ममता दीदी, नहीं तो हिंदी के साथ साथ थोबड़ा भी खराब हो जाएगा। कभी हमारे साथ भी बुलडोजर की सैर कीजिए दीदी, आपको इतना मजा देंगे कि गाने लगिएगा तेंगे तेंगे।